हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को सूखी खांसी को तुरंत ठीक करने का उपाय बता रहा हूँ। इसके लिए आपको कोई पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप घरेलू सामानों का इस्तेमाल करके अपनी खांसी से निजात पा सकते हैं। यह जो पत्ता आप देख रहे हैं, ये सुजुई का पत्ता है, जो लगभग सभी के घरों में आसानी से मिल जाता है। यह आपके आस पड़ोस में भी मिल जाएगा। इसके लिए आपको 2 से 3 सुजुई के पत्ते लेने हैं और साथ में आधे चम्मच घी लेना है। उसके बाद हम घी को अपने कटोरी में डालेंगे और पत्ते को सेक कर उसका रस इस कटोरी में मिलाएंगे और फिर इसका यूज करेंगे। तो चलिए हम इस पत्ते को सेकते हैं। दोस्तों, हमें ध्यान देना है कि हम फ्लेम को धीमा रखें और पत्ते को दोनों साइड से अच्छी तरह से सेक लें। इसमें यह भी ध्यान रखना है कि पत्ता जले नहीं। पत्ते को दोनों तरफ अच्छी तरह से सेक लेना है। अब हम पत्ते को वापस ले जाएंगे और इस पत्ते को गार कर इसका रस घी में मिलाकर यूज करेंगे। तो हम अपने पत्ते को ले आए हैं और इसका यूज घी में मिक्स करके करेंगे। पत्ते को अच्छी तरह से घी में गार लें और दोनों को मिक्स कर लें और फिर यह नुस्खा हमारा तैयार हो जाएगा। यह औषधि तैयार हो चुका है। इसका यूज एक दिन में 2 बार करना है, एक सुबह खाना खाने के बाद और दूसरा रात में सोने से पहले। इसमें हमें यह ध्यान रखना है कि औषधि का यूज करने के बाद आधे घंटे तक पानी का सेवन ना करें। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के नुस्खे जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें।